गाइस पहले ये वीडियो देखो फिर हम इसके फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। थू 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 साले सवेरे सवेरे मनुष्य लोगों की मनुष्य शक्ल देख ली। पता नहीं आज पानी भी नसीब होगा कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। लगता है खुद को मिरर में देख लिया। साला मैंने तुमको देख लिया, अब मेरा क्या होगा। फोन महंगा है वरना मुंह देता। तू आज फिर स्कूल नहीं गया। भैया आप हेयर कट करने किस बर्बर के पास जाते हो। कौन सा एलियन है भाई। वेलकम टू अर्थ।